ये गिफ्ट तिरवा मैडम लेके आई है आपके लिए। मैंने दिया नहीं, ये मेरी फ्रेंडों की ओर से मुझे गिफ्ट मिला है। तिरवा मैडम लेके आई है। की ओर से तिरवा क्या है उनके घर में नहीं आवाज जो नहीं हो गया। चलो कोई नहीं, तो कोई नहीं, कोई बात नहीं। तो कोई जब अरे हट जा बेटा। हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। नए दिन के साथ नए ब्लॉग की शुरुआत करने जा रही है। तो गाइस, आज का ब्लॉग मेरा हो रहा है 3 बजे से शुरू, क्योंकि आजकल हमारा दिन होली का ही चल रहा है। तो गाइस मैं पहुंच चुकी हूँ आंटी जी के घर, और जहाँ पे होली है। और ये है हमारी आंटी जी, और अंदर है दीदी। यहीं पे कर रहे हैं होली। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, दूसरी होली हो गई है। हाँ खुशियों का त्योहार हुआ होली है। हाँ, हम भी यहीं आके मना रहे हैं। घर में भी मनाते थे। घर में मनाते थे ना। हाँ जी नमस्ते। नमस्ते। और आपको भी होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। और यहाँ पर दरी बिछाई जा रही है। अभी सभी लोग पहुँचने वाले हैं। और ये हमारी दीदी है। तो गाइस हम सभी आ चुके हैं। सभी बोले 4 लोग हैं, मतलब 4 लोग हैं। आ रहे हैं, धीरे धीरे आएंगे। और अभी हम वेट कर रहे हैं कि सभी आ जाए। पहुंचे कोई नहीं है, क्योंकि हमारा डिसाइड गलत हो गया ना। पहले हमारा डिसाइड था कि पहले हम नीचे करेंगे, आंटी जी के घर में करेंगे और फिर यहाँ इनके वहाँ आएंगे। लेकिन अब ऐसा हो गया, थोड़ा सा सडनली चेंज हो गया प्रोग्राम। जो बोल के आए उनके घर में नहीं आवाज जो नहीं हो गया। चलो कोई नहीं, तो कोई नहीं, कोई बात और नहीं। तो गाइस जब सभी पहुँचने वाला है, फिर हम स्टार्ट करेंगे अपनी होली। हैप्पी होली, हैप्पी होली। ये इनको बोलते बोल दो। आ चुकी है हमारी मंडली। और हेलो, हैप्पी होली आप सभी लोगों को। सभी लोग आ चुके हैं और सभी लोग को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और ये हमारी तिरो मैम है, और भाई भाभी जी मैं लाई हूँ, आपके लिए गिफ्ट लाई हूँ। ये गिफ्ट आपको तिरवा मैडम लेके आई है। ये गिफ्ट तिरवा मैडम लेके आई है आपके लिए। मैंने दिया नहीं, ये मेरी फ्रेंडों की ओर से मुझे गिफ्ट मिला है। तिरवा मैडम लेके आई है। और नमस्ते आंटी जी। अब हमारी आंटी जी भी पहुंच चुकी हैं। आंटी जी होली की शुभकामनाएं बहुत बहुत। नमस्ते आंटी जी। किसने लगाया? मैं नॉन उला कर रहा है कि मैं टेबल में कोई दूँ। हाँ, क्या करना है इसे? आज हम ये ले लाएंगे ये। चाची भी हम जगह में फोटो गोदाम हो गए यार। हम लोग आ चुके हैं। आज हमको बताना बहुत अच्छी सब नाराज हो रहे। आज इनको नहीं बोला ना, और ये हमारे लोग सब नाराज हैं मुझसे क्यों नहीं बोला करके। हम कल उनसे
कर दे बेटा। चिकुना छा दीदी, चिकुना छा। अरे क्या है बच्चों? क्या करो? तो गाइस हमारी एक जगह होली खत्म हो चुकी है। अब हम जा रहे हैं दूसरी जगह। तो गाइस इस वक्त तो हम घूमते ही रहते हैं ना, तब मजा आ रहा है। सब मजा आ रहा है ना। क्या 3-4 दिन रहता है बस, तो यही है। दूसरा दिन भी आज समाप्त हो चुका है और मैं आ चुकी हूँ घर। बहुत इंजॉय किया। तो गाइज इस ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरा यह ब्लॉग पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करिए। बाय। शेयर कीजिए। अरे